हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपनी रसोई में ये गलती करती हैं तो रुक जाइए। यदि आप अपनी रसोई में ऐसा करती हैं तो आपके घर में गरीबी दरिद्रता का यह विशेष कारण है। आइए जानते हैं क्या है वो कारण। आपके घर में जब आप रोटी बनाती हैं तो आपका हुरसा बेलन से आवाज़ आना, यदि आपके हुरसा बेलन से रोटी बनाते समय यदि उसमें आवाज़ आए तो आप वो हुरसा बेलन तुरंत बदल दें, क्योंकि ऐसा होने से हमारे घर में कलेश और गरीबी दरिद्रता ये सारी चीज़ों का आना स्वाभाविक है। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि हुरसे से आवाज़ आना, खटखट की आवाज़ से हमारा पितृ दोष लग जाता है, जिससे कि इसका अशुभ फल माना जाता है।